हेलो गाइस। अभी मैं काज़ीरंगा नेशनल पार्क काज़ीरंगा रिजर्व में हूँ। अभी पहाड़ में देखो, पूरा पहाड़ नज़र ही नहीं आ रहा है, इतना बादल है। आगे में शायद बारिश मिलेगा, मुझे बहुत ज़्यादा बारिश मिलने वाला है। तो चलो चलते हैं, देखते हैं कितना बारिश मिलता है। यहाँ से और शायद 400 किलोमीटर और है मेरा जो घर है। यहाँ से 400 किलोमीटर और है, 400 किलोमीटर और मुझे चलाना पड़ेगा। तो चलते हैं धीरे धीरे।